हाय फ्रेंड, आप अभी देख रहे हैं टेक्निकल टीटी मतलब टेक्निकल टाइगर। आज आपको मैं पोकेमॉन गो का जॉयस्टिक डाउनलोड करके दिखाने वाला हूँ। उसके लिए आपको पहले मेरे सब्सक्राइब और मेरे चैनल को लाइक करना होगा। और तो फिर हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो चलो। तो आपको पहले डाउनलोड करना होगा फेक जीपीएस, मतलब ये डाउनलोड कर देना है। फिर आपको मैं दिखा देता हूँ क्या करना है। आपको जाना है अपने सेटिंग में, मतलब आपको अपने सेटिंग में जाना है। फिर आपको जाना है डेवलप ऑपरेटिंग्स में। अगर आपके पास ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है डेवलप ऑपरेटिंग्स का, तो आप अबाउट डिवाइस में जाइए। आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है तो आपको जाना है अबाउट डिवाइस में। अब अबाउट डिवाइस में जाके यहाँ पे बुलेट नंबर दिखा देता होगा, उस पर आपको 334 पर क्लिक कर देना है। फिर आपको बाहर आना है तो आपको ऐसा ऑप्शन दिख जाएगा डेवलप ऑपरेटिंग्स। फिर आपको उसमें जाना है। फिर आपको दिख रहा होगा डूबिंग। आपको डूबिंग में देखना है। तो फिर आपको देखना है यूएसबी डूबिंग। अगर आपका ये ऑन ना हो तो इसे ऑन कर दीजिए। दूसरा, आपका ये भी ऑन ना हो तो ये भी ऑन कर दीजिए। ये बहुत ज़रूरी होता है हमारे के लिए। तो फिर हमें अब जाना है अपने फेक जीपीएस गो में। अपने फेक जीपीएस गो को ओपन कर देना है। पहले लोडिंग होगा तो यहाँ पर आपको सर्च में करना है। इसके लिए आपको अपना डाटा चालू करना होगा और लोकेशन ऑन कर देना है। फिर आपको यहाँ पे कुछ भी सर्च करें, जैसे मैं अभी करता हूँ न्यूयॉर्क। मैं अभी यहाँ पे ब्रिज में, तो फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा। उसमें आपको ये दबा देना है। इसे दबा दीजिए तो ऐसा आ जाएगा। फिर आपको दूसरी बार भी हमें 2 बार ऐसा लगाना होगा लोकेशन, इसलिए फिर से आप उसे क्लिक करिए उस पर। तो यहाँ पर हमें दिख रहा होगा कि स्टार्ट राउट। तो आपको उसे स्टार्ट कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा जॉयस्टिक आ चुका है। अब आपको अपना पोकेमॉन गो डाउनलोड करके ये शुरू हो जाएंगे। ये जो देख रहा है ये ब्लू लाइन, उससे आप अपने पोकेमॉन गो की स्पीड कम और फुल भी कर सकते हैं। और यहाँ पे एक दूसरा ऑप्शन दिख रहा होगा आपको। यहाँ से जाके आप दूसरा लोकेशन लेना हो तो ले सकते हैं। थैंक यू, बाय बाय।